क्या आपने ये खबर सुनी? अमेरिका समेत दुनिया के बहुत सारे ममालिक में आसमान से ऐसी आवाजें आने लगी जैसे कोई साज बजा रहा हो। लोगों में अफरा तफरी फैल गई और सब लोग डरे हुए हैं। मुसलमानों का कहना है कि क़यामत के नजदीक इस तरह की बहुत सी आवाजें आसमान से आएंगी और जमीन से बहुत से जानवर निकलेंगे। अभी तो ये पता नहीं लगा सके कि ये कैसी आवाज़ है, लेकिन ये आपको भी पता और मुझे भी पता है कि क़यामत के नज़दीक कैसी आवाज़ आएगी और जब सब लोग मर जाएंगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में उन्होंने फरमाया था कि क़यामत में इतना ही वक्त बाकी है जितना असर से लेकर मगरिब तक, और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि बेशक समझदारों के लिए निशानियां ही काफ़ी। क़यामत की निशानियां पूरी होती जा रही हैं, क्या पता आज हम हैं कल नहीं। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी इस्तग़फ़ार करने की तलकीन हुई तो अपने सारे दोस्तों के साथ, सारी फैमिली के साथ शेयर करें ताकि आप किसी की तौबा करने का